फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फिटनेस टुडे। फ्रेंड्स, कराटे आना आए दिन रोज़ हर घरों में बढ़ते जा रहे हैं और ये सिर्फ जेंट्स में ही नहीं, लेडीज की भी समस्याएं हैं। कराटे लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब यह बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। कई बार कराटे हेल्थ संबंधी परेशानियों की ओर इशारा करते हैं, जिसे लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। चलिए जानते हैं कि कराटे आते क्यों हैं। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि कराटे आने की वजह ज़्यादा थकान है, इसलिए वे इसे अनदेखा कर देते हैं। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट कराटे आने की मुख्य वजह है। गले के पिछले हिस्से के संकरे हो जाने पर ऑक्सीजन संकरी जगह से होती हुई जाती है, जिससे आसपास के टिश्यूज वाइब्रेट होते हैं। इसी से खर्राटे आते हैं। कई बार लोग पीठ के बल सोते हैं, जिससे जीभ पीछे की तरफ हो जाती है। तालू के पीछे थोड़ा सा लटका हुआ मांस पर जाकर लग जाती है, जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट आने लग जाती है। इससे सांस के साथ आवाज़ और वाइब्रेशन होने लगता है। फ्रेंड्स, नीचे वाले जबड़े का छोटा होना भी खर्राटे का आने का मुख्य कारण है। जब व्यक्ति का जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर उसकी जीभ पीछे की तरफ हो जाती है और सांस की नली को ब्लॉक कर देती है। ऐसे में सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, जिस वजह से खर्राटे आते हैं। फ्रेंड्स, यही नहीं, नाक की हड्डी टेढ़ी होना भी खर्राटे आने का कारण है। इवन जब वजन बढ़ता है तो उसकी गर्दन पर ज़्यादा मांस लटकने लगता है। लेटते समय एक्स्ट्रा मांस के कारण सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है। बट फ्रेंड्स, हम लोग इसे बहुत लाइटली लेते हैं, जो कि हमारी गलती है। बताती हूँ कि इसके क्या क्या इफ़ेक्ट्स देखने और झेलने पड़ सकते हैं हमें। फ्रेंड्स, खर्राटे लेने वालों के बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, जिससे बीपी बढ़ जाती है और बॉडी में ऑक्सीजन कमी की वजह से हार्ट के ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है और जब यह समस्या बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक हो सकता है। कई बार हमें देखने को मिली होगी कि व्यक्ति रात में सही सोता है, लेकिन सुबह पता चलता है कि हार्ट अटैक से मौत हो गई है। इसकी वजह सांस की यह दिक्कत हो सकती है। फ्रेंड्स, इसकी वजह से दिमाग पर भी असर डालता है। स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। फेफड़ों पर इसका असर ज़्यादा होता है, क्योंकि बिना छनी हवा मुंह के रास्ते व्यक्ति के अंदर जाती है। आलस और थकान की समस्याएं भी बढ़ जाती है। वजन बढ़ने से और ज़्यादा खर्राटे आने लगते हैं। फ्रेंड्स, वक्त रहते इसे कंट्रोल करें, वरना स्लीप एप्निया जैसी खतरनाक बीमारी बन सकती है। फ्रेंड्स, पहले इसके मैं एक्सरसाइज आपको बताती हूँ, देन मैं आपको बताऊँगी कि कुछ टिप्स जिसे आप अपने लाइफ में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। भुजंग आसन कहते हैं। ऐसे इसको कंटिन्यूअस 5 बार, 7 बार, 11 बार करें। किसी किसी को खर्राटे की इतनी ज़्यादा समस्याएं होती हैं कि परिवार में दूसरा व्यक्ति सो ही नहीं पाता है। फ्रेंड्स, यदि खर्राटा ज़्यादा बढ़ जाए तो हमारे जीवन को इफ़ेक्ट कर सकता है। फ्रेंड्स, ये सारे एक्सरसाइज बहुत ही कारगर हैं।
चलिए चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है ब्राह्मरी प्राणायाम। अब अपने हाथों को बगल में फैलाकर अपने कंधे के समांतर लाएं और कोहनियों को मोड़ते हुए हाथों को अपने कान के पास लाएं। इसके बाद अपने हाथों के दोनों अंगूठों से अपने दोनों कानों को बंद कर लें। अब अपने हाथों की पहली उंगली को अपने माथे पर तथा बाकी बची उंगलियों को अपने आँखों पर लगाएं। अब अपना मुंह बिल्कुल बंद रखें और अपने नाक के माध्यम से सामान्य गति से सांस अंदर लें। फिर नाक के माध्यम से ही मधुमक्खी जैसी आवाज़ करते हुए सांस बाहर निकालें। इस प्राणायाम का अभ्यास मुंह को पूरी तरह से बंद करके ही करना है। श्वास को निकालते समय अगर ओम नाम के उच्चारण किया जाए तो इसका लाभ और अधिक हो जाता है। इस प्राणायाम को लगातार 5 से 10 मिनट तक दोहराएं। इस प्राणायाम से 110% खर्राटे कम हो जाएंगे और थायराइड टॉन्सिल की भी प्रॉब्लम से निजात मिल जाती है। आप इसे 15 से 20 बार जरूर करें।
फ्रेंड्स, अगर ज़्यादा खर्राटे आने का कारण वजन है तो समय रहते वजन कंट्रोल करना ही होगा। फ्रेंड्स, आपको मैंने लाइटली एक्सरसाइज बताए हैं। रोज़ 10 मिनट या 5 मिनट ही अगर आप अपने 24 घंटे में से निकालते हैं और आप इन प्रॉब्लम से दूर हो सकते हो तो क्यों ना हम 5 मिनट खुद को दें। फ्रेंड्स, पीठ के बल सोने की बजाय करवट लेकर सोएं। इससे सांस नली में रुकावट नहीं होती। अगर नाक की हड्डी में समस्याएं हों, फिर मांस बढ़ा हो तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। कोशिश कीजिए रात के वक्त हल्का खाना खाएं। गले की रेगुलर एक्सरसाइज करें। कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं, आप आजमाकर खर्राटों को इससे निजात पा सकते हैं। फर्स्ट, आप पुदीने के तेल का इस्तेमाल करें। आप इसे 1 गिलास पानी में 1 या 2 बूंद पुदीने की तेल डालें और रात में सोने से पहले गार्गल करें। ध्यान रहे आपको इसे अंदर निगलना नहीं है। दूसरा है जैतून का तेल। इस तेल में सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं। इससे सूजन को दूर किया जाता है। रोजाना रात को सोने से पहले 1 या आधा चम्मच जैतून का तेल और शहद मिलाकर पिएं। फ्रेंड्स, हल्दी में एक एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। हल्दी सूजन को दूर करता है, साथ ही खर्राटों को भी कम करने में मदद करता है। गर्म दूध में हल्दी पाउडर 2 चम्मच मिलाएं और सोने से हाफ आवर पहले पिए। आप इसे डेली यूज करें, आपको फ़र्क दिखेंगे। इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन टू ऑल मेल और फीमेल फ्रेंड्स, यदि आप स्मोकिंग करते हैं या इसे बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि यह आपके नाक और गले की कैविटी को परेशान करता है। इससे आपके गले में सूजन पैदा होती है, जिस वजह से आपके खर्राटे और गंभीर होते जाते हैं। चलो फ्रेंड्स, आप इसे फॉलो करें। मैं आपके लिए और अच्छे वीडियोज़ लेकर आऊँगी। बट फ्रेंड्स, नोटिफिकेशंस के लिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय, टेक केयर।